समस्त को मोर नमस्कार। आज हेल्थ फाइल रे आमे गोटे बहुत कॉमन प्रॉब्लम डिस्कस करिबा जोटा कि लोक मैंने सीरियसली नियंती नहीं जहाँ हूँ स्नोरिंग अथवा ओडिया रे ताकू घुंगुड़ी मारिया बोली कहती। तो ये स्नोरिंगटा कौन कहीं हुए यार कॉम्प्लिकेशंस कौन हुए लॉन्ग रन रे से जिनस डिस्कसन करने आम ग्रहण में अच्छा डॉक्टर समीर साहू जी एएमआरआई हॉस्पिटल भुवनेश्वर रू आसचंती राउरकेला को से डॉक्टर समीर साहू को मोर स्वागत सर। नमस्कार। नमस्कार। ये आपण कहतु ये स्नोरिंग में घुंगुड़ी मारिया को जो कहती ओडिया रे से जिनसटा कौन घुंगुड़ी मारिबाटा हूँ नॉर्मली आमर तंटीरे बाटटा छोट हो जाउछ जेतळ को आमे निश्वास नउछु सेतळ को जदि बाटटा छोट हो जिवो साले तंटी पोर्शनटा वाइब्रेट करे सेता गोटे शब्द हुए। सो घुंगुड़ी मारिबाटा लोक भावती कि बहुत दीर्घ निद बढ़िया निद होउछि किंतु एक्चुअली जेते डीप निद को जिबे सेते घुंगुड़ी बढ़िबो सेते पवन लंग्स को जीवा पई कमी जिवो से ऑक्सीजन अभाव हो आउ निद भांगी जीवो। सो घुंगुड़ी मारिबाटा केबे भल नुहे। घुंगुड़ी मारले आपण निद डीप निद हम ना। ये घुंगुड़ी मारे तो से निजे जी लोक घुंगुड़ी मारे ताकू तो से जानी पारेनी कि पाख लोक मैंने बहुत इरिटेटिंग लगी था जो जी घुंगुड़ी मार्ची ता पाखरे जे शुए ताको बहुत डिस्टर्बेंस जदि वाइफ हजबैंड अच्छा ताले एमती भी फॉरेन कंट्री रे अच्छी कि से माने डाइवोर्स कर दियंती से घुंगुड़ी मारियाटा गोटे इरिटेटिंग जिनस ऑल्सो सोशली किंतु मेडिकली घुंगुड़ी मारले आपन डीप निद हेनी। डीप निद हेले निद नहेले जमती लगे आपन जदि गोटे राति शोबेनि ता पर दिनटा केमती खराब लागिवो सेटा गोटे प्रॉब्लम हुए। सेकेंड निद नहेले आपणकर अन्य जिनस उपर इफेक्ट पड़ो जमती ब्लड प्रेशर कमिबनी हार्ट रो इरेगुलेटरी हम ऑक्सीजन कमिज ब्रेन रो मेमोरी फेल हम सो बहुत जिनस कॉम्प्लिकेशन हम से घुंगुड़ी मारिबाटा गोटे बड़ रोग। ये जो आप जो कहले कि जो घुंगुड़ी में जो हूँ स्नोरिंगटा जो तंटीर बाटटा छोट हो जाए कहीं छोट हो जाए सर तीन टा कारण अच्छे। गोटे हूँ कि लोक जीभटा पाटी तुलन में छोट सेटा हूँ वंशगत तापर द्वितीय हूँ जमती आम बयस बढ़ो सेमती मसल गुरा ढिला हो जाए। सो मसल ढिला हो गले से तंटी बाटटा छोट हो जाए। थर्ड हूँ जो मानकर ओजन बढ़े तांकर फैट डिपोजिट तंटी भितर हो जाए। सो फैट डिपोजिट हो गले सेटा भी बाट छोट हो जाए। तो घुंगुड़ी मारे बेसी एमती जदि प्रॉब्लम हुए ताहले आपण रेस्पिरेशन रे किछि प्रॉब्लम ही थाय कि जदि मनुष्यर रेस्पिरेशन माने आमे जेतळ को निश्वास नौचु सेतळ को ऑक्सीजन जीवा कथा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जीवा कथा आमे जेतळ घुंगुड़ी मारचु घुंगुड़ी मारी मारी निश्वासटा बंद हो जाए। निश्वास बंद हो गले ऑक्सीजन अभाव हो जाए। ऑक्सीजन अभाव हो गले लोक तंटी चोक है भाया लगे माने तंटी के चिपी दे सो छटपटेकिना उठी पड़े। सो जहाँ भी से कार्बन डाइऑक्साइड एक्युमुलेट करथिबो सेटा बाहरी जाए किंतु निदटा भांगी जाए। सो यही साइकलटा लोकंकर 5-10 थर घंटा को है कि 60-70 थर कि 100 थर भी हो पारे। सो गोटे एमती भी लोक था जेपी कि अध मिनिट में भी डीप निद हुएनी। एटा लॉन्ग रन रे यार अन्य किछि प्रभाव समस्त तो भावती कि भल निद होउची भल सोई जाउची किंतु से लोक जानी पर न थाए किंतु बहुत दिन धरी ये जदि एटा चलिला एमती प्रकार असुविधा याले किछि लॉन्ग रन रे तार किछि असुविधा करथाय। लॉन्ग रन रे आमे नॉर्मली डीप निद रे सोइले ब्लड प्रेशर हमर कमे एमानकर डीप निद हुएनी बोली ब्लड प्रेशर सब बढ़ी के रहता है। जदि हो आपनकर अबिका ब्लड प्रेशर नाही लॉन्ग रन रे आपन ब्लड प्रेशर हवार संभावना अछि। जदि घुंगुड़ी मारिकी निश्वास बंद हो जाउची ताले ऑक्सीजन अभाव हो जाए। ऑक्सीजन अभाव हेले हार्ट बीट उपर इफेक्ट पड़ो हार्ट रो इरेगुलेटरी हम बेले बेले निदरे भी सडनली हार्ट बंद हो जाए पारे। थर्ड हूँ आपन जदि बहुत दिन पाई भल निद हेनी डीप निद हेनी आपन मेमोरी फेल करिवो। सो आपन सेतळ को मन रखि पारिबेनी। लास्टली ऑक्सीजन अभाव एते हो गले लंग्स रो गोटे ब्लड प्रेशर होची पल्मोनरी हाइपरटेंशन सेटा हो जाए। सो सेटा गोटे इरिवर्सिबल डिजीज हो जाए। ताले घुंगुड़ी मारिया गोटे रोग हाँ घुंगुड़ी खाली घुंगुड़ी मारिया रोग नुहे किंतु घुंगुड़ी मारला बेलू जदि घुंगुड़ी मारबार निश्वास बंद हो गला ता माने रोग आरंभ हो गला। जदि घुंगुड़ी आप रात मारुंच सका उठला बेलू आपको फ्रेश लगुनि ता माने रोग अच्छी। घुंगुड़ी मारू मारू जदि आप सडनली तंटी चौक हो गला उठी पड़े
ताहले आपण रोग अच्छी सो से तुलन में से जो सिम्पटम्स आरंभ है हाँ दिन बेले आपको बेसी निद मारला ताहले आपको टेस्ट करके एक्चुअली आम देखू कि आप केते थर निश्वास बंद होची केते डेरी पे बंद होची आउ ट्रीटमेंट देले आपनकर इम्प्रूवमेंट हबो कि नाही यही प्रकार लोक केबे हमको इन्वेस्टिगेट करिवे कथा आमे जदि पेशेंट आम बेसिकली राति रे सोइला बेलू लोक को जना पड़नी गुंगुड़ी होची कि ताकर निद डीप होची कि नहीं किंतु सकाळ बेले से कंप्लेन करिवे भेग कंप्लेन करिवे मते दुर्बल लागुची मते भल लागुनी मते निद निद लागुची माने फ्रेश फील करबे नहीं सो मेन सिम्पटम्स डाक्तर पाखु आसीबे कि मते दुर्बल लागुची किंतु डाक्तर सस्पेक्ट करी कि ना पचारिया कथा कि से गुंगुड़ी मारचंती कि नहीं से जदि कहि परिबेनी गुंगुड़ी मारचंती तांको सांगरे जे सोउचंती तांको पचारिया दरकार सेकेंड होची तांको पचारिया कथा कि तुमको ये सकाळे बसिकिना ढोलौच कि नहीं टीवी देखला बेलू ढोलौच कि नहीं काम कला बेलू निद माड़ी आसुची कि नहीं यहीगुड़ा जदि अच्छी ताले आपण को पचारे पड़ो से एक्चुअली घुंगुड़ी मारचंती कि नहीं आ घुंगुड़ी मारला बेलू निश्वास बंद हो जाउची कि नहीं ताहले आमे सस्पेक्ट करिया तांको घुंगुड़ी मारिया रोग अच्छी आ ताको टेस्ट करके कंफर्म करिया तापरे ट्रीटमेंट स्टार्ट करिया कौन सब टेस्ट सब करा जाए बेसिकली आमे जदि क्लिनिकली सस्पेक्ट कलु जंती ता पार्टीटा छोट अच्छी बेकटा छोट अच्छी पेशेंट माड़ीटा छोट अच्छी कि ओजन बेसी अच्छी ताहले आमे सस्पेक्ट करूँ से जदि टायर्ड फील करची सकाळु सकाळु ढोलौची हाँ काम कला बेलू ढोली पड़ची ताहले आमे सस्पेक्ट करूँ तार गुंगुड़ी मारिया रोग थाए सो आमे राति रे सोइला बेलू गोटे टेस्ट करूँ से आमे चार्टा जिनस देखूँ गोटे हूँ केते थर निश्वास बंद होची केते डेरी पे बंद होची ऑक्सीजन केते कमुची आउ स्लीप जो आम स्लीप चारिटा स्टेज अच्छी सो लाइट स्लीप रु डीप स्लीप को जाऊँगी कि नहीं गोटे आखि मिटमिटिया स्लीप अच्छी जोटा को आरईएम स्लीप हो आरईएम स्लीप को जाऊँगी कि नहीं कहीं डीप स्लीप रे आरईएम स्लीप रे गुंगुड़ी मारिया आ बाट बंता बेसी हुए सो जो मान गुंगुड़ी मारिया बेमारी अच्छी से से थर्ड स्टेज स्लीप आ आरईएम स्लीप हुए आमर 20% स्लीप जो 8 घंटार स्लीप 20% थर्ड स्टेज हवा कथा 20% आरईएम स्लीप हवा कथा जदि ये दुईटा हेनी आपण को केबे फुर्ती लगनी आपण काम कला बेलू टायर्ड लगे ढोड़े एनर्जेटिक फील करेंगे नहीं ताले एमानकर ट्रीटमेंट कौन बेसिकली 3 रकम ट्रीटमेंट जदि गोटे माइल्ड बेमारी अच्छी ताहले आमे गोटे दांतर गोटे डिवाइस लगे कि माड़ीटा को आगू कर दो सो दैट बाटटा खोला रहा यूजुअली डेंटल लोक करती हाँ सेटा को आम कहो ऑर्थोडेंटिक्स वाला करती से जिनसटा अबिका इंडिया रे एते वेल डेवलप है किंतु धीरे धीरे आरंभ है किंतु किछि कमर्शियल लोक भी आजिकल किछि डिवाइसेस बिकुचंती सेटा डाक्तरंकर बिना टेस्टिंग रे सेटा को यूज करिवे नाही द्वितीय ट्रीटमेंट है आम गोटे मेसीन लगे राति शो जोटा कि गोटे प्रेशर दब प्रेशर देले से बाटटा खोलिक रख सेटा हूँ मोस्ट कॉमन ट्रीटमेंट मोस्ट सिंपल ट्रीटमेंट आ बेस्ट ट्रीटमेंट थर्ड हूँ जो मैंने आर दुईटा ट्रीटमेंट सुविधा पाए माने बेनिफिट पाइबेनी ताले गोटे मेजर सर्जरी करिया हम मेजर सर्जरी ये जीभर पछपटटा तंटीर पछपटटा आ घंटिकाटा कटा हो जाए तापर मुहर हाड़टा ये ऊपर हाड़ तला हाड़टा काटिकिना बाहर करा हुए सेटा दुईटी सर्जन करती से तंटी कटाटा ईएनटी सर्जन करती तापर ये जो हाड़ कटाटा पेशियोमैक्सिलरी सर्जरी वाला करते ताहले धन्यवाद सर आम ग्रहण आसिक आपण आमको एत कथा कहले जो कि घुंगुड़ी मारे समस्ते भावती कि साधारणतः गोटे बहुत भल निद्रा हो कि गोटे भूल धारणा आपण आम आसिक एत जो कहले जहाँ जो भूल धारणाटा जो मिसकनसेप्शन थी क्लीयर करें तो आशा करे आपण मैंने समस्ते सार जे समीर सार आमआरआई हॉस्पिटल जहाँ कि शुणिले तो आपंकर जो भूल धारणाटा अच्छी सेटा दूर हो आपण मैंने जार भी घुंगुड़ी मारिया किसी एमती प्रोब्लेम अच्छी आपण मैंने जाइकी पाखरे जे आपण डॉक्टर को कंसल्ट करेंगे और ये रोगटा को प्रतिकार करूँ मु आशा रखे धन्यवाद नमस्कार।